नमस्कार दोस्तों, मैं बुद्धि प्रकाश पटवारी आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल पर। दोस्तों, यदि आप लोग चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कर दीजिए। आपको पता है एग्ज़ाम को मतलब हो चुकी है और एग्ज़ाम होने के बाद आप लोग इसी मतलब ये मान के चलो यही उधेड़ बुन चल रही होगी कि क्या टाइपिंग हमें करनी चाहिए या फिर न करनी चाहिए, क्या कट ऑफ रह सकती है टाइपिंग के लिए। तो दोस्तों, मैंने एक कट ऑफ का अनुमान लगाने की कोशिश की है। आपको पता है आजकल कट ऑफ पता नहीं अनएक्सपेक्टेड जाती है, लेकिन फिर भी हम एक अनुमान लगा सकते हैं। बाकी वास्तविक कट ऑफ तो आपको पता है बोर्ड को ही पता, बोर्ड को भी अभी नहीं पता, तो केवल एक अनुमान है। चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए हम कट ऑफ की ओर चलते हैं और क्या रह सकती है। पहली बात तो एक सामान्य जानकारी, पेपर 1 और पेपर 2 दो पेपर हुए हैं दोस्तों। 150 300 क्वेश्चन आए और 300 क्वेश्चन कितने मार्क्स के हैं? 200 मार्क्स के हैं। तो जो बोर्ड जो कट ऑफ जारी करता है वो आपको पता है 200 मार्क्स में से जारी करता है। दोस्तों, मैं अब पटवारी और वीडियो की तैयारी के लिए आपके साथ अंत तक बना रहूँगा, तो आप लोग डिस्क्रिप्शन मैंने टेलीग्राम चैनल का लिंक दे रखा, उसको भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए कुछ चीज़ों पर अपन बात कर लेते हैं। कट ऑफ को प्रभावित करने वाले कुछ फैक्टर होते हैं, ठीक है। इन फैक्टरों पर बात करते हैं, क्योंकि जो मैं कट ऑफ बता रहा हूँ उनका कुछ ना कुछ बेस तो होना चाहिए। बिना बेस के कोई भी कट ऑफ निर्धारित नहीं की जा सकती है। अब पिछली भर्ती और इस भर्ती की अपन तुलना कर लेते हैं। क्या क्या कारण हैं जिनसे कट ऑफ कम या फिर ज़्यादा जा सकती है। सबसे पहली बात दोस्तों, नॉर्मलाइजेशन एक फैक्टर रहा पिछली भर्ती में, ठीक है। अलग अलग शिफ्टों में पेपर हुआ था, इसके कारण पिछली भर्ती में नॉर्मलाइजेशन करना पड़ा। तो नॉर्मलाइजेशन करने के कारण आपको पता है दोस्तों मार्क्स बढ़ते हैं, और मार्क्स बढ़ते हैं तो आपको पता है कट ऑफ भी बढ़ती है। तो एक इस बार नॉर्मलाइजेशन नहीं है, ठीक है। नॉर्मलाइजेशन जैसी कोई समस्या इस बार नहीं है। दूसरी बात हम बात करते हैं अभ्यर्थियों की संख्या। दोस्तों, पिछली बार अभ्यर्थी काफ़ी संख्या में थे, अब इस बार तो आपको पता है 60,000 के आसपास ही अभ्यर्थी एग्जाम में अपीयर हुए हैं। संख्या कम है, पिछली बार संख्या ज़्यादा थी, लेकिन जो इस बार संख्या है वो बिल्कुल ये मान के चलो सीईटी से छटके हुए आए लोग हैं। तो इससे तो मुझे नहीं लगता कि कुछ फ़र्क पड़ने वाला है, ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि जो मतलब क्रीम थी वो तो बिल्कुल निकल के आ चुकी है, और जिनकी अच्छी तैयारी थी उन्होंने निश्चित तौर पर एग्ज़ाम दिया है। एक फैक्टर इस बार और है, सीईटी वाला फैक्टर है। तो सीईटी वाला फैक्टर भी बिल्कुल लोगों को प्रभावित किया है। पहले लोगों को पता ही नहीं था क्या करें क्या न करें, तो कई लोग ऐसे थे जिन्होंने सीईटी नहीं दिया, और बाद में पता लगा कि सारी एग्ज़ामें सीईटी से होनी है। तो जिन लोगों ने सीईटी को क्लियर किया है उनके लिए फ़ायदेमंद रहा है ये। अब बात आती है, देखो दोस्तों, एक और पॉइंट है। एक पॉइंट ये इस बार 5 गोले वाला पॉइंट था, ठीक है। 5 ऑप्शन थे, तो कई अभ्यर्थियों ने तो ये मान के चलो पूरा का पूरा टाइम, इसमें पूरे के पूरे गोले आपको भरने होते हैं, कोई छोड़ना नहीं होता है। तो इस वजह से टाइम भी एडजस्ट नहीं कर पाए। अब टाइम एडजस्ट नहीं होगा, टाइम कम लगेगा, तो इसका मतलब ये होता है कि कट ऑफ कम होनी है, ठीक है। सीट्स, अब यार देखो, सीट एक मेजर पॉइंट है। पिछली भर्ती में 13,000 के आसपास सीटें थी, 13,000 के आसपास पिछली भर्ती में सीटें थी, और इस बार लगभग 4900 के आसपास सीटें हैं। हालांकि संभावना है कि ये सीटें 2,000 के आसपास और बढ़ जाए, लेकिन अपन तो अभी की बात करते हैं, 4900 के लगभग सीटें हैं। तो पिछली बार की अपेक्षा दोस्तों, पिछली बार तो इस बार की अपेक्षा लगभग 2.5 गुना सीटें थी। तो ये एक मेजर फैक्टर हो गया, क्योंकि सीटों का इतना डिफरेंस हो गया। पिछली बार 40,000 के आसपास कैंडिडेट क्वालिफाई किए थे, अब इस प्रकार इस बार 15,000 के आसपास ही कैंडिडेट क्वालिफाई होंगे। तो 2.5 गुना का डिफरेंस एक बहुत बड़ी बात है। और आजकल दिनों दिन कंपटीशन बढ़ रहा है, और कंपटीशन देखो, कंपटीशन बढ़ रहा है आजकल, ठीक है ना। कंपटीशन बढ़ रहा है बिल्कुल निश्चित तौर पर।
तो इस कारण से कट ऑफ इंक्रीज हो रही है, डे बाय डे कट ऑफ इंक्रीज होती जा रही है। अब एक और महत्वपूर्ण फैक्टर है दोस्तों, पेपर लेवल। अब इस बार 30-35 प्रश्न ऐसे थे जो आउट ऑफ सिलेबस आए हैं। जो इंडिया के ज्योग्राफी के क्वेश्चन थे वो आउट ऑफ सिलेबस देखने को मिले हैं। लेकिन दोस्तों जो तैयारी करने वाले हैं, अधिकतर जो कैंडिडेट है उन्होंने उन प्रश्नों को सोल्व की। ये हालांकि ये बात है कि आउट ऑफ सिलेबस है, लेकिन लोगों ने उसमें अच्छी मार्किंग की है। अब बोर्ड क्या करता है, क्या डिसीजन लेता है, इनको डिलीट करता है या फिर नहीं करता है, तो ये मान के चलिए आप लोग, फिर वो बोर्ड की बात है। जैसे जूनियर अकाउंटेंट में अपन ने कट ऑफ डिसाइड की थी, कुछ निर्धारण करने की कोशिश की थी, लेकिन इतने सारे क्वेश्चन डिलीट होने से सारा उलटफेर मामला हो गया। ठीक है, तो इसमें भी मैं भी आपको पूरे 300 क्वेश्चन इसके अनुसार बता रहा हूँ। बाद में यदि बोर्ड कुछ करता है तो कट ऑफ में वेरिएशन आपको पता है आना ही आना है, और इतना ज़्यादा वेरिएशन आ जाता है कुछ पता ही नहीं चलता है। तो अपनी तो सीधी बात है कि किन लोगों को टाइपिंग करनी चाहिए और किन को नहीं करनी चाहिए, एक मोटा मोटा आइडिया कि इससे ऊपर जितनों के मार्क्स आ रहे हैं उनको टाइपिंग स्टार्ट कर देनी चाहिए। तो देख लो दोस्तों, एक कट ऑफ निर्धारण की मैंने कोशिश की है, एक एस्टिमेशन है ये। ठीक है, आपको पता है यह अनुमान सही भी हो सकता है, गलत भी हो सकता है। अब देखो यार, जनरल की मेरे अनुसार यह मेरा मानना है, जनरल की कट ऑफ 132 से 135 तक जाने का अनुमान है। जनरल फीमेल की 115 से 118, इसी प्रकार से ओबीसी की 128 से 130। दोस्तों 132 से इस बार जनरल की ओबीसी के बराबर नहीं रहेगी। कारण है इसका कारण है एक्स सर्विसमैन। अब एक्स सर्विसमैन फिक्स कर दिए हैं, आपको पता है। तो 12.5% पहले क्या होता था कि ओबीसी की सारी सीटें एक्स सर्विसमैन ले जाते थे, तो ओबीसी को सीटें नहीं मिलती थी। इस कारण से इसकी कट ऑफ जनरल के बराबर रहती थी। लेकिन इस बार थोड़ा डिफरेंस देखने को मिलेगा। फीमेल की अपन बात करें ओबीसी की, तो 108 से 110 मार्क्स, ईडब्ल्यूएस 120 से 122, और ईडब्ल्यूएस फीमेल की अपन बात करें तो 103 से 105 मार्क्स रहने की संभावना है। एमबीसी की बात करें तो एमबीसी में 100 से 102, एमबीसी फीमेल की 92 से 94, एससी की अपन बात करें, एससी में 105 से 108, और एससी फीमेल की बात करें तो 88 से 90 कट ऑफ जा सकती है। एसटी की दोस्तों अपन बात करें तो एसटी की 92 से 95, और एसटी फीमेल की 80 से 85 कट ऑफ रह सकती है। शहरिया की कट ऑफ 88-90 रह सकती है। मैक्सिमम साइड लेके चल रहा हूँ मैं। इसी प्रकार से एक्स सर्विसमैन है, इनकी कट ऑफ 80-85 रह सकती है, और स्पोर्ट वाले हैं दोस्तों, इनकी कट ऑफ 90-92 रह सकती है। अब पीएच वाले बच गए दोस्तों। पीएच वाले हैं, विधवा परित्यक्ता है, इनकी संख्या आपको पता है नगण्य होती है। तो कुछ भी मतलब अभ्यर्थी नहीं मिल पाते हैं, अपन पता नहीं लगा पाते हैं, जबकि अपने को एक मोटा एक डाटा तो कम से कम चाहिए मतलब, लेकिन कोई मिल ही नहीं पाता। इस प्रकार से इनकी कट ऑफ बता पाना बहुत ही इनका कट ऑफ बता पाना संभव नहीं हो पाता है। तो दोस्तों ये अनुमान है। आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ इसको शेयर कीजिए, और आपको अच्छी लगी है वीडियो तो लाइक कीजिए, और टेलीग्राम आप लोग निश्चित तौर पर ज्वाइन करिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।